अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि जानते हैं, मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर अभी आपको मैं रिव्यू करवाऊँगा यामाहा YBR 125cc। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू हैं, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन पे हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम माल आने वाली वीडियो मेरी आप सब भाइयों तक आ सके। और जिस भाई को मेरी जो वीडियो अच्छी लगे वो शॉप पे आके बाइक देख सकता है और बाइक विजिट करके लेके जा सकता है। और जिस भाई को मेरा नंबर चाहिए वो कमेंट्स में मुझे मैसेज करके नंबर ले सकता है। और जिस भाई को जो मेरी वीडियो अच्छी लगती है वो उन पर मैसेज कर सकते हैं और पूछ सकते हैं शॉप का किस शॉप पे बाइक्स हैं। अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2015 मॉडल YBR। अस्सलाम। जैसे कि बता रहा था, अभी मैं आपको रिव्यू कराऊंगा YBR 125cc यामाहा। ये देखें जी, यामाहा YBR है 125 में। ये देखें ये चैन कवर इसका फेदर्स में है और ये टोटल ही जेन्युइन है। टैंगीटा पे भी कोई एक्सीडेंट वगैरह गाड़ी नहीं है, टोटली न्यू है। 15 मॉडल है। आजकल के जो लड़के हैं वो इस बाइक को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं और 1 to 5 की वैल्यू भी इसी YBR ने डाउन की हुई है। ये इस टाइम में 1,90,000 रुपये में जा रही है YBR और 1 to 5 की प्राइस जो है 1,45,000 है। ये देखें जी, इसके सिलेंसर की पतरिस पे देखें, स्किपिंग हुई है, यामाहा लिखा हुआ है। टोटल जेन्युइन है। टैंकी डब्बे भी बराबर होते हैं। इसकी सीट भी बहुत कंफर्टेबल है। और ये देखें जी, जेन्युइन चली हुई है, 24,000 कुछ किलोमीटर चली हुई है। अभी आपको मैं फ्रंट से भी रिव्यू करवाऊँगा। ये देखें जी, टोटली ही जेन्युइन है। और सबसे बड़ी बात है, ये देखें इसमें डिस्क ब्रेक है। 1 to 5 में डिस्क ब्रेक नहीं होती। और ये फ्रंट से देखें, ये देखें ये हाथों ऑटो पे खड़ी है। जिस भाई को ये बाइक चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं, कमेंट्स में मैसेज करके ये बाइक विज़िट भी कर सकते हैं। देखें जी, अभी आपको मैं इंजन दिखाता हूँ। ये देखें जेन्युइन अपने शाइन में है, टोटल जेन्युइन बाइक है। नंबर भी बहुत अच्छा लगा हुआ है, 9569। 15 मॉडल, टोटल जेन्युइन बाइक है। और ये देखें, इसे डिस्क ब्रेक है।